तो गाइस मैं अभी पपीज़ को खाना खिलाने आया हूँ और ये रहे सारे के सारे 4 पपीज़, छोटे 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 छोटे। तो गाइस इनको मैंने खाना दे दिया है और चिंटू और ब्राउन मुझे दिखा नहीं, तो मैं इनको खाना देने आ गया। तो ये भी भूखे ही थे। अब दे तो दिया, जल्दी जाओ जल्दी जाओ। तो गाइस मैं यहाँ से निकल रहा हूँ और कल के व्लॉग में मिलता हूँ आपसे।